देख रहे हैं ये पाकिस्तान में जो वहाँ पे नहर बह रही है उसका जो उस तरफ है वो पूरी इंडिया है। देखिए वहाँ पे इंडिया का झंडा भी लगा हुआ है, पूरी इंडिया है वहाँ पे। अभी देख लीजिए आप, पूरी इंडिया है। इसलिए नहर बड़ी हुई है कि पाकिस्तान